आते आते सर्दी ना सबकी इम्यूनिटी का टेस्ट लेने वाली है, क्योंकि अभी सब खांसी जुकाम, किसी को फीवर, कुछ ना कुछ सबका चल रहा है। तो क्या करना है, सिंपल अपनी डाइट को अच्छा करना है, जंक फूड छोड़ना है, कुछ ठंडा ज्यादा नहीं पीना है। घर के बने हुए हमारे जो स्पाइसेस हैं, हम उससे अपना एक हर्बल टी बना सकते हैं। हमारी जो सीजनल वेजिटेबल्स हैं उसको अपनी डाइट में इंक्लूड करके अपनी इम्यूनिटी को इंक्रीज कर सकते हैं। तो ये छोटे छोटे टिप्स हैं, इसको जरूर फॉलो कीजिए अगर आप बीमार होना नहीं चाहते।